नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। RSTV न्यूज़ 24 से जो इस दुनिया में नहीं रहे उनकी आवाज़ आज भी जिंदा है। रागनी के रूप में देखते रहिए RSTV न्यूज़ 24 पर। सदा रहेगी बहुत अच्छे भाई और अमृत में घेर घोल के मैं बात कहूँ तो बेटा के दे मीठे बोल बोल के मैं बात कहूँ तो बेटा के दे मीठे बोल बोल के। बदनामी